नमस्कार दोस्तों, मुफ्त के उपचार चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं बताना चाहूँगा कि जिस व्यक्ति को खर्राटे ज़्यादा आते हों उसके लिए क्या करना है। जिस व्यक्ति को खर्राटे ज़्यादा आते हों उसको केवल एक काम करना है, उसके सोते समय नाक में घी डालेंगे तो जितना भी खर्राटे क्यों आते हैं, अंदर बलगम जमा हो जाता है जिसको कफ कहते हैं। अब वो अगर जो सांस की नली में कहीं जमा है तो हवा निकलने के साथ साथ वो आवाज़ देता है, और जिस समय हम उसको नाक में घी डालेंगे तो ये हमारे सारे बलगम को साफ कर देगा, और साफ करते ही वो सारा बलगम निकल जाएगा, और निकल जाने के बाद वो जो खर्राटे बनाने की टेंडेंसी थी वो समाप्त हो जाएगी, और इससे हम बड़े आसानी से हम अपने खर्राटे समाप्त कर देंगे। इसको अगर जो सोते समय क्या है खर्राटे आते हैं तो वो व्यक्ति तो नहीं जानता है, लेकिन पड़ोसी उसको सोने नहीं देता है, पड़ोसी सो नहीं पाते हैं। तो उसलिए वो क्या होता है कि जब वो खर्राटे करता है तो दूसरे को तकलीफ होती है, तो इसको साफ करने के लिए जो घी बताया है उसको 3 दिन देना है। अगर जो आपने 3 दिन दिया है तो 3 दिन में ही वो बिल्कुल समाप्त हो जाएगा। और अगर जो कफ की समस्या ज़्यादा दिख रही है तो आप उसको ज़्यादा नहीं 2 बार 50-50 ग्राम गौमूत्र पिला देंगे, और रात में सोते समय नाक में घी डाल देंगे। मात्र 3 दिन में खर्राटे समाप्त हो जाएंगे। वो बड़े चैन की नींद सोएगा और उसको कोई तकलीफ नहीं होगी। इन्हीं शब्दों के साथ अपनी बात को विराम देते हुए नमस्कार, जय हिंद।